दोस्तों, मैं हूँ गोलू और आज हम खेल रहे हैं रेस वाला देखो गाड़ी। और मैं इंडिया से हूँ और वो पता नहीं कौन सा देश का है। ये देखो दोस्तों, कितना बड़ा बड़ा बॉल है ना। ओहो, ये तो आगे जा रहा है, इसको ठोकते हैं। इसको मजा आया मुझे मार के। देखो दोस्तों, कितना बड़ा बड़ा बॉल है यहाँ पे। मुझे रेस जीतना ही है। मुझे बहुत मजा आ रहा है खेलने में। ये देखो, मैं ऊपर जा रहा हूँ दोस्तों। ये मुझे बहुत मजा आया दोस्तों, ऊपर गया मैं। ये देखो दोस्तों, अब दूसरी वाला पे जा रहा हूँ मैं। मुझे बहुत मजा आ रहा है दोस्तों। आप लोगों ने रेस वाला गाड़ी खेला है क्या दोस्तों? ये देखो, मैं जीतने वाला हूँ दोस्तों। थोड़ी देर में मैं जीत जाऊंगा। ये बस देखते रहो। ये देखो, मैं आ गया क्या? अभी तो बहुत दूर है लगता है। ये देखो, बहुत दूर है। वो फिर से आगे जा रहा है दोस्तों। उसको पीछे करना होगा। मैं रेस जीतूंगा। ये देखो, मैं जाऊंगा रेस जीतने के लिए। मुझे बहुत मजा आ रहा है। इसको फिर से मारते हैं हम लोग। ये बहुत खतरनाक गाड़ी है। वो पीछे से ही आ रहा होगा। मैं पहले जाता हूँ। मैं पहले जाके पहले रेस जीत जाऊंगा। ये गाड़ी भी मुझे चलाना नहीं आ रहा। जल्दी जल्दी जाता हूँ मैं। मुझे बहुत मजा आ रहा है दोस्तों। देखो, अब आगे जाके मुझे 2 गाड़ी मिलेगा क्या? ओहो, मुझे बहुत मजा आया। ये देखो दोस्तों, ये मुझे 2 गाड़ी मिल गया। यहाँ पे कितनी सारी गाड़ी है दोस्तों। इतनी अच्छी अच्छी गाड़ी है यहाँ पे। ये सभी से रेस खेलेंगे हम लोग। ये देखो दोस्तों, ये गाड़ी 2 गाड़ी हमको मिल गया। इसको अब ये 2 गाड़ी से हम लोग रेस खेलेंगे, यानी मैं खेलूंगा। ये तो गाड़ी मुझे चलाना भी नहीं आता दोस्तों। ये देखो, कितना बड़ा बड़ा है ये बोतल। ये देखो, एक इंसान भी खड़ा हुआ है। इसको मार देता हूँ मैं। ओहो, बॉल कितना बड़ा बड़ा है यहाँ पे। चलो हम लोग चलते हैं। ये रेस तो मैं ही जीतूंगा। पिछली बार की तरह मैं जीतूंगा। ये देखो दोस्तों, कितना बड़ा बड़ा बॉल है यहाँ पे। तो इसमें तो आदमी ही चला जाएगा। ये कितना बड़ा बड़ा है दोस्तों। इसमें बहुत मजा आया दोस्तों। मुझे खेल के बहुत मजा आया दोस्तों। बाय बाय।